हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करते हैं बुलेट की बैटरी के बारे में। तो इसमें बुलेट में 14 एच की बैटरी आती है, जो पुराने वाले मॉडल हैं उसमें। तो हम बात करते हैं कि इसमें 14 एच की जगह हम 9 एच की भी लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते, और फिर लगा सकते हैं तो फिर कैसे क्या काम करती है। तो चलिए दिखाते हैं आपको। तो खोलते हैं पहले इसको, बैटरी कवर को। ये खुल गया है बैटरी कवर। तो अब जो इसमें बैटरी है ये एमरॉन की है और 8 एच की है ये। और वैसे 9 एच की बोलते हैं इसको, वैसे इसके ऊपर 8 एच लिखा हुआ है, ये सीरियल नंबर इसका। और 48 महीने की इसकी वो है, गारंटी है। मतलब 24 मंथ की रिप्लेसमेंट है, और 24 मंथ वो फिर 20% MRP पे डिस्काउंट करते हैं। तो पहले इसमें 14 एच की थी और अब मैंने ये इसमें 9 एच की डलवाई है। तो 14 एच की जो है उसमें ये है कि वो ड्राई बैटरी नहीं आती। तो उसमें पहले पानी वगैरह निकलता था, तो ये देखो यहाँ पे ये पहले वाली से जो एसिड वगैरह निकलता था उससे ये ख़राब हो गया। तो 14 एच में ज़्यादा ऑप्शन भी नहीं है, एक तो सबसोनिक की आती है या फिर एक्साइड की आती है। तो पहले इसमें सबसोनिक की थी, तो वो 3 एक साल चली होगी वो मुश्किल से, और उससे फिर ये यहाँ से पानी गिर के ये ख़राब हो गया, और अंदर भी फिर यहाँ से ये जंग सा आ गया। तो अब इसमें फिर ये 9 एच की डलवाई है बैटरी। एक तो इसकी क्या है, 14 एच वाली की आती है 18 महीने की, और इसकी होगी 2 साल की गारंटी, रिप्लेसमेंट, फुल रिप्लेसमेंट। तो ये रखी हुई है, टेढ़ी रखी हुई है ऐसे खड़ी, क्योंकि वो जो आती है वो ऐसे आती है लंबाई में, और इसके एक टर्मिनल यहाँ पे होते हैं पॉजिटिव नेगेटिव, इसके यहाँ पे हैं 2 टर्मिनल, और ये वैसे रखी हुई है। मतलब वैसे इसको रखेंगे तो ये इसके अंदर फिट नहीं बैठती है। तो फिर ये ड्राई बैटरी है, तो इसमें कैसे भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वैसे भी खड़ी करके। और यहाँ से ये लंबी थी, मतलब वो इतनी चौड़ाई थी उसकी, तो अब इसको ये प्लास से ऊपर बैंड कर दिए और इसको टेढ़ा रख दिया। ये टर्मिनल पे ये लगा दिया, टेप लगा दी, क्योंकि ये इसमें इसके कवर के टच ना हो, कहीं ये बॉडी के टच ना होना, तो वो फिर दिक्कत हो सकती है, शॉर्ट सर्किट। तो ये अच्छे से काम कर रही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब अप्रोक्सीमेट महीना हो गया मेरे को रखवाई हुई इसमें, और पहले 14 एच की लगवाई थी मैंने। तो चलिए एक बार आपको स्टार्ट करके और दिखा देते हैं, इसको बाद में लगा देंगे। तो चलिए लगाते हैं कि आगे में तो न्यूट्रल की लाइट, और ये है इलेक्ट्रा 350 2012 मॉडल है। तो हॉर्न वगैरह अच्छे से बज रहे हैं, और हेडलाइट बिल्कुल ओके चल रही है। तो एक बार आपको सेल्फ से स्टार्ट करके तो आप इसको बिल्कुल फ्री माइंड होके रिप्लेस करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे से काम करेगी। और मतलब कुछ ज़्यादा ही मिल रहा है, 6 महीने की ज़्यादा गारंटी मिल रही है। तो और पैसे भी इसमें कम प्राइस में आती है। ये पड़ी थी मुझे पुरानी देके 1400 की, और अगर सबसोनिक की लेते 14 एच की तो वो पड़ती मुझे 2300 2400 के आसपास। तो कोई दिक्कत नहीं है, पैसे भी बच रहे हैं, और 6 महीने की गारंटी भी ज़्यादा मिल रही है, और अच्छे से काम करती है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल फ्री माइंड होकर रखवा सकते हैं। थैंक यू।